हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं आप लोग से शेयर करने वाली हूँ काढ़ा के बारे में। आजकल सब लोग पी रहे हैं इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाने के लिए, तो उसकी रेसिपी आज सबको बताने वाले हूँ। बहुत सिंपल और इजी तरीके से मैं आजकल बना रही हूँ। आपको सबसे पहले एक खाली बर्तन लेना होगा। उसमें आप जितने लोग के लिए बना रहे हो उतने कप पानी डालो। मैं 2 लोग के लिए बना रही हूँ अभी फ़िलहाल, तो मैं 2 कप पानी डाल रही हूँ। फिर अब गैस ऑन करो, उस पर आप उसे बैठा दो। अगर पानी में बॉयल हो जाएंगे, सुसुम रहेंगे तो आप नहीं डालना। पानी में अगर बॉयल आने लगेंगे तो आपको काढ़ा डालना है। काढ़ा पाउडर भी कितने लोग बना के घर में रख रहे हैं। अब मैं ये रेडीमेड का यूज कर रही हूँ, मार्केट से मैं ली थी। आयुष काढ़ा इसका नाम है, इम्यूनिटी बूस्टर मुल्तानी का। आप ये यूज करो, बहुत अच्छी काढ़ा है। मैंने अभी यूज की हूँ इसको, लगभग कितने दिन से यूज कर रही हूँ बता रही हूँ, लगभग 2 मंथ से मैं इसे यूज कर रही हूँ। बहुत अच्छी काढ़ा है। इसमें सारे मतलब इंग्रेडिएंट्स जितने भी हैं वो सब अच्छे से बताया हुआ है। ऐसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप लोग देख लेना। ऐसे इसमें भी मैं दिखाने का कोशिश की हूँ, सब चीज़ इसमें डाला हुआ है। दालचीनी है, फिर ये क्या बोलते हैं उसे, मैं बोल रही हूँ, अच्छा मैं देख लेती हूँ 1 सेकंड। सूट डाला हुआ है, फिर तुलसी सीड्स भी डाला हुआ है। सारे चीज़ मतलब इसमें डाले हुए हैं। ऐसे मैं मेंशनिंग कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। फिर बनाने का भी बताया हुआ है, कैसे आप उसको बना सकते हो, ये बना सकते हो। सारे चीज़ उसमें विधि के अनुसार मतलब यूज करने का तरीका बताया हुआ है। तो आप यूज करके एक बार देखो, बहुत अच्छी है। फिर इसमें जब बॉयल आने लगेंगे तो आप 1/2 चम्मच डालो। जब 2 लोगों के लिए बनाना है तो 1/2 चम्मच डालो आप। मैं दिखा रही हूँ, टोपरी में भी दिखा रही हूँ, वीडियो को स्किप नहीं कर रही हूँ कि आप लोग को समझ में आए। 1/2 चम्मच डालो। जब अच्छे तरीके से पानी का कलर बिल्कुल एकदम रेड हो जाएंगे तो आप इसे गैस को ऑफ करना। अच्छे तरीके से बिल्कुल पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो जाना चाहिए, हल्के ब्लैक टाइप पे आना चाहिए। देख लो आप, मैं दिखाने का कोशिश कर रही हूँ अच्छे तरीके से। अगर आपको कड़वा लगता है तो उसके टेस्ट के लिए आप डाल सकते हो, जैसे हम लोग की तरफ गुड़ या मीठा दोनों बोलते हैं, तो आप इसे डाल सकते हो। चीनी नहीं यूज करना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप इसी को यूज करना। आप गुड़ डाल दो थोड़ा सा अपना अनुसार, स्वाद अनुसार, जैसा थोड़ा बहुत कम, जैसा अपना टेस्ट के अनुसार अपना डालो आप। उसे छान लो आप, उसके छन्नी में छान करके, और उसमें आप 1/2 लेमन दोनों में निचोड़ना ज़रूर। मैं 1/2 लेमन यहाँ पे ले रही हूँ। उसके बाद दोनों में मतलब 1/2 स्पून डालो आप उसे, उसके रस को 1/2 स्पून आप डाल देना, ज़्यादा बेटर रहेगा। अच्छी विटामिन सी भी मिल जाएगी आपको। विटामिन सी टैबलेट यूज करने की भी ज़रूरत नहीं है आपको। हाफ स्पून मैंने यूज किया है, आप लोग यूज करना इसे अच्छे से। मैं वीडियो की इसलिए स्पीड भी नहीं बढ़ाई हूँ, और ये मैं स्किप भी नहीं की हूँ, अच्छे से आप लोगों को समझ में आए, इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ अच्छे तरीके से।